अगर आप खांसी से परेशान हैं, दवाइयाँ लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रही है, तो 2 छुहारे रात को सोने से पहले खाइए या फिर जब भी खांसी हो 2 छुहारे खाइए। आधे से 1 घंटे के अंदर ही आराम मिलेगा। ऐसा 1 हफ्ते तक करिए। ध्यान रहे सूखा वाला छुहारा ही लेना है। खांसी हो या गले की खराश, दोनों में भी आराम मिलेगा। एक बार ज़रूर करके देखिए।